हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त सुनील और आप देख रहे हैं अपना और मेरा चैनल ऑनलाइन ज्ञान। फ्रेंड्स, आज हम बात करते हैं रेलवे ग्रुप डी एग्ज़ाम पोस्टपोन कर दी है। परीक्षा अधिक आवेदन की वजह से टली परीक्षा। ब्रेकिंग न्यूज़ है फ्रेंड्स। चलते हैं फ्रेंड्स मेन साइट पे। चलने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा दे, जिससे आपको नई वीडियो की जानकारी मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, हम बात करते हैं रिकॉर्ड आवेदन की वजह से टली रेलवे भर्ती परीक्षा। इलाहाबाद रेलवे भर्ती बोर्ड आरआरबी की ओर से लोको पायलट, तकनीकी एवं ग्रुप डी के विभिन्न पदों के लिए ली जाने वाली भर्ती परीक्षा टाल दी गई है। पहले यह परीक्षा मई में शुरू होने वाली थी, लेकिन अब अगस्त के बाद ही शुरू होने की उम्मीद है। 90,000 पदों पर भर्ती के लिए 2.37 करोड़ रिकॉर्ड आवेदन आने से बोर्ड अब तक परीक्षा केंद्रों का चयन नहीं कर सका। ऐसे में परीक्षा तिथि अभी घोषित नहीं की जा सकी है। ऑनलाइन भर्ती परीक्षा के लिए रेलवे बोर्ड को ऐसे केंद्रों का चयन करना है जहां विद्यार्थी ऑनलाइन परीक्षा दे सके। ऐसे में यह परीक्षा शुरू होने के बाद तकरीबन 2 माह में ही संपन्न हो सकेगी। फरवरी माह में ही बोर्ड की ओर से असिस्टेंट लोको पायलट तकनीकी के 26,502 और ग्रुप डी के 62,907 पदों में भर्ती के लिए विज्ञापन निकाला गया था। इस पदों के लिए देश भर में तकरीबन 3 करोड़ अभ्यर्थियों ने आवेदन किया। आवेदन पत्र की छंटनी के बाद 2.37 करोड़ अभ्यर्थियों के लिए रेलवे द्वारा परीक्षा केंद्र का इंतजाम किया जाना है। तो फ्रेंड्स, आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना। थैंक यू फ्रेंड। अब मैं चलता हूँ।